मेरे पास है देखो Vivo दोस्तों, का नया Vivo का X200 FE, X200 कॉम्पैक्ट साइज का जो कि फ्लैगशिप बहुत फोन। ही सबसे पहले लुक में डिजाइन बढ़िया की है। बात करें तो देखने काफी में प्रीमियम देखो लुक है एंड इसकी बैक पे टच बहुत करने ही से iPhone बिल्कुल को भी ही फेल फिंगरप्रिंट्स करके नहीं रख दिया आते। है और भाई ये फोन। IP68 और IP69 दोनों रेटिंग्स मिलती है। अब इसकी डिस्प्ले की तरफ आते हैं। एक नंबर 6.31 की इंच की देख सकते हैं। AMOLED डिस्प्ले विद 1.5 के रेजोल्यूशन और 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट एंड इतना ब्राइटनेस refresh भाई rate कितना 5000 fast निट्स तक चलता है पीक देख ब्राइट सकते जाता हैं। है। चाहे अंधेरा हो या iPhone का धूप, मुकाबला भाई कर सब लिया कुछ भाई। एकदम क्रिस्प, वो भी HDR10 के साथ। अब कैमरा की बात करें इसमें Z ट्रिपल रियर सेटअप है। 50 मेगापिक्सल का नंबर का है, मेन रियल सेंसर 50 सोनी का IMX सोनी का दिया 921, है। 50 मेगापिक्सल का पेरिस्कोप 50 टेलीफोटो आप देख विद सकते 3x ऑप्टिकल जूम। इसमें सोनी का IMX 82 सेंसर है और एक 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड। भाई फोटोज में चाहे हैं। जूम इससे करो फोटो चाहे में चांद पोर्ट्रेट्स लगा क्लिक करो, देता है। सब में फ्लैगशिप लेवल क्लैरिटी मिलती है। बस ये अल्ट्रा वाइड कैमरा को छोड़ के ये मुझे इतना खास नहीं लगा। और फ्रंट में भी 50 मेगापिक्सल का 50 सेल्फी का है, कैमरा। सामने इसके देख ये सकते हैं। सीजन AI फीचर से आप AI फीचर मौसम भी की है। फोटोज बना सकते हो। फोटोज भी कितनी रियलिस्टिक लग रही है। परफॉर्मेंस की बात करें तो इसमें MediaTek बहुत ही Dimensity 9300 तगड़ा प्लस दिया गया प्रोसेसर है। है। अप टू